राजेश टोपे म्हणाले माझं बोट धरून राजकारणात आले तसंच मोदी देखील म्हणाले होते मात्र मला माझ्या बोटावर पूर्ण विश्वास आहे मी ते कोणाच्याही हातात दिलं नाही असा मिश्किल टोला शरद पवारांनी नरेंद्र मोदींना लगावलाय स्वतंत्र आहे एक स्वीच में ऐसा कहा था कि शरद पवार की उम्मीद पकड़ से मैं राजनीति में आया इसलिए तब से मेरा उम्मीद उम्मीद पर मेरा पूरा भरोसा है मैं किसी के हाथ से उम्मीद नहीं दूंगा <laughs> ठीक है आवाज कदम उठा रहे मुझे लगता है कि हम लोगों को हमेशा सोचना होगा ध्यान देना होगा नहीं तो इस देश को गलत रास्ते से भर देने का काम आज की हुआ तो ऐसे वाले लोग सौ प्रतिशत करेंगे और इन सब बारे में हम लोगों को ध्यान देना होगा अभी मैं कोई ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ इतना ही कहता हूँ कि ये किताब तैयार हुआ किताब की जिम्मेदारी जो दी थी उन्होंने अच्छे तरह से यहाँ ली दी, और इस बारे में आपने कई किताब के बारे में बातें चाहे शेष साहब चौहान हो बाकी साथियों से सुने इसमें कोई सुधार करने की आवश्यकता है नई सिदा जो हुई है वो लिखने की आवश्यकता है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि शे शाहीन चौहान और उनके साथियों के साथ बैठ कर इसमें जो कोई सुधार करने की आवश्यकता हम जरूर करेंगे मुझे खुशी है कि अन्य भाषा में इसका ट्रांसलेशन हुआ है आज उर्दू में हुआ मैं तो उर्दू कर नहीं सकता मगर उर्दू समझ सकता हूँ और इसे कम से कम समझने वाले भाषा में ये किताब यहाँ आ गया और जिसकी जिम्मेदारी जो हमारे साथियों ने ली थी इन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ एक ही बात जाते जाते तो जी को कहना चाहता हूँ तोहफे जी ने यह कहा कि हम सर स्वा की उंगली पकड़ कर आए ये सैच्छे में बिल्कुल मानता नहीं हूँ क्योंकि एक दिन नरेंद्र मोदी ने एक स्वीट में ऐसा कहा था कि सरसवाल की उम्मीद पकड़कर मैं राज्य में आया इसलिए तब से मेरा उम्मीद मेरे उम्मीद पर मेरा पूरा भरोसा है मैं किसी के हाथ से उम्मीद नहीं दूँगा ठीक है I right.